अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं WM न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट वाजिदुल्लाह। जैसे कि आपके इल्म में है कि पहले ये कच्चा स्टॉप में ये गाड़ियों के सामान नहीं मिलते थे, लेकिन आजकल जो बिल्कुल ये मेन जगह बन चुकी है पाकिस्तान में, कच्चा स्टॉप रावलपिंडी में लोग आते हैं, यहाँ से स्पेयर पार्ट लेके जाते हैं। यहाँ पे आपको पूरी गाड़ियाँ भी मिलती है। यहाँ पे लोगों से भी पूछेंगे, कोशिश करेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए प्रॉपर वो बताएंगे आपको कि किस दिन कंटेनर आते हैं, क्या क्या चीज़ें कंटेनर में आते हैं, किस मुल्क से कंटेनर आते हैं, इसमें क्या क्या चीज़ें आपको मिल सकती है। आज हम गुफ्तगू करेंगे, कोशिश करेंगे इसमें भी ज़्यादा चीज़ें आपको बताएंगे, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में इससे ज़्यादा